खांसी को ठीक करने के घरेलू उपाय। खांसी जुखाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरिया या वायरस इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते, क्योंकि हमारे किचन में कई ऐसे नुस्खे छुपे होते हैं जिनसे खांसी जुखाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर हो जाती हैं। तो इसलिए हम आपको बताते हैं खांसी जुखाम के रामबाण घरेलू नुस्खे। खांसी के बेस्ट घरेलू उपाय। शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में एक चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपकी खांसी जुखाम से आपको बहुत राहत मिलेगी। जितना हो सके हल्का गुनगुना पानी पिए। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। हल्दी वाला दूध। बचपन में दादी नानी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज़ हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुखाम में काफ़ी फायदेमंद होता है, क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो कीटाणुओं से लड़ने में हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से खांसी जुखाम में तेज़ी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मौजूद रहते हैं जो इन्फेक्शन से लड़ते हैं, और इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी खांसी और जुखाम के लक्षणों में आराम पहुंचाते हैं। अदरक और नमक। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें और उसमें नमक मिलाएं और फिर इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। लहसुन। लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है, लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम रामबाण औषधि है। मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुखाम में बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। आंवला। आंवले में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है, और इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण भी पाए जाते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में काफ़ी मददगार होता है। अदरक और तुलसी। अदरक के रस में तुलसी के पत्तों का रस मिला लें और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। तो अगर आप इनका सेवन करेंगे तो आपकी खांसी और जुखाम में आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। आपको खांसी जुखाम में बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। ओके बाय, थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।